हेलो गाइस, तो अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। तो आज मेरे पास व्लॉग में करने के लिए बहुत कुछ था, क्योंकि आज मैं करूँगा मैग्नेटिक फ़िशिंग। अब क्योंकि आज मैं सुबह सुबह एक वीडियो देख रहा था जिसमें कि मैग्नेटिक फ़िशिंग लोग कर रहे थे और उनके हाथ इतना बड़ा सामान लग रहा था, तो मैंने सोचा कि मैं भी करता हूँ। तो जैसा कि मैंने आपको अपने पहले व्लॉग में बताया था कि मेरे घर के आसपास एक सामने छोटा सा नाला टाइप बना हुआ है, तो ये है वो, और इसमें हम लोग करेंगे आज मैग्नेटिक फिशिंग। उम्मीद तो है कुछ हाथ लग ही जाएगा। तो मैं अपना सबसे पहले जो है ना, मैं अपना ले आया हूँ छोटा सा पार्टनर, ये चिपकू पार्टनर मैग्नेट, और अब हम लोग इसको डालेंगे। और तो सबसे पहले मैं इसको डालूंगा पानी में। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं ना। हाँ, अब मैं सबसे पहले इसको फेंकूंगा। पहली बारी में ही हाथ से गया। तो गाइस, मेरा मैग्नेट तो अंदर पहली बारी में ही वो छूट गया। वो तार जो लाल लाल सी दिख रही है ना, वही पड़ा। तो जाते हैं, ढूंढते हैं, उठाने की कोशिश करते हैं। तो गाइज, वो तो हमारा गिर गया है पानी में वो वहाँ पे। और वीडियो ख़त्म करते हैं क्योंकि वो उठाया नहीं जा रहा। तो सब्सक्राइब कर देना। बाकी अल्लाह हाफ़िज़।